जब नहीं था फ्रिज तो कैसे बनती थी बर्फ। रेफ्रिजरेटर का आविष्कार नहीं होने से पहले बर्फ एक लग्जरी हुआ करती थी। मुगल बादशाह बाबर ने बर्फ का इस्तेमाल करने का नायाब तरीका निकाला। बाबर कश्मीर से हाथी और घोड़ों पर लाद कर बर्फ मंगवाते थे। अंग्रेजों ने भी हाथी घोड़े को यूज शुरू किया, पर महंगा होने की वजह से उसे फिर बंद कर दिया। बाद में अंग्रेजों ने भारत में यूएसए से बर्फ मंगवाना शुरू किया, हालांकि यह भी काफी महंगा था। ब्रिटिश दौर में डच लोगों ने कोलकाता में हुगली बर्फ बनाया, लेकिन वह खाने लायक नहीं होती थी। साल 1833 में पहला आइस हाउस कोलकाता में 10,500 रुपये की भारी भरकम लागत से बनाया गया था। साल 1833 में ही कोलकाता में अमेरिका के बोस्टन से पहली बार बर्फ आई थी।